अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय व्लॉग। चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। मैं नमाज़ पढ़ के तस्बीह पढ़ रही थी, इतने में मेरे भाई की आवाज़ आई। उन्होंने कहा जल्दी जल्दी बाहर आओ। मैंने कहा ऐसा क्या हो गया इमरजेंसी कि आप मुझे इतनी जल्दी जल्दी में बुला रहे हैं। खैर मैंने तस्बीह रखी और बाहर की तरफ रवाना हो गई। भाई ने कहा जल्दी जल्दी से खाना पकाओ, बारिश का मौसम होने वाला है, मेरे मेहमान भी आए हुए हैं। मैं जब बाहर उठी तो देखा बाहर सारे बादल ही बादल थे। बाहर मौसम तो वाकई बारिश वाला था। मैंने कहा चलो ठीक है, जल्दी जल्दी चिकन पुलाव बना रहे थे क्योंकि ये जल्दी जल्दी बन जाता है। ये हमारा सामान भी रेडी था, इधर मैं देखती हूँ सारा सामान आया हुआ था। मैंने कहा चलो ठीक है, जल्दी से खाना शुरू करते हैं। साथ साथ मैं आपको बताती भी जाऊँगी ये कैसे बनते हैं ताकि आप भी कुछ ना कुछ सीख जाएं। सबसे पहले मैंने लंबे लंबे प्याज और टमाटर काट लिया और उसमें सब्ज मिर्च भी, सारी चीज़ें मिक्स करके मैंने पतीली के अंदर डाली और चूल्हे के ऊपर रख दिया। आपने एक चीज़ का खास ख्याल रखना है कि शुरू में आपने आंच थोड़ी रखनी है। जैसे जैसे ये सारी चीज़ें ब्राउन होती जाए आपने चम्मच घुमाना है ताकि ये नीचे से जल ना जाए। अब मैंने इसके अंदर रेड चिल्ली डाली है, नमक डाला है और हल्की सी आंच पे इनको गर्म होने दिया है ताकि ये जल ना जाए। फिर इन सारी चीज़ों को आपने मिक्स करना है, चम्मच के साथ घुमाते रहना है। ये देखिए कितनी अच्छे तरीके से सारी चीज़ें मिक्स हो गई। अब हम इसके अंदर चिकन डालेंगे। ये देखिए जैसे ही आप इसके अंदर चिकन डालें थोड़ी सी आंच आपने तेज़ कर लेनी है, ज़्यादा भी ना हो कि कहीं ये जल ना जाए, और हल्का सा इसके अंदर चम्मच हिलाते रहना है ताकि ये नीचे से जल ना जाए। ये देखिए कितना प्यारा और खूबसूरत कलर आया हुआ है इनका। आपने 10 से 15 मिनट तक इनको ऐसे ही रखना है। ये देखिए हमारा चिकन रेडी हो गया है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जितने आपने चावल रखने हैं उससे थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आपने इसके अंदर पानी डालना है क्योंकि चावलों में पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना पड़ता है कि कहीं चावल कच्चे ना आ जाए, इसलिए हम इससे ज़्यादा थोड़ा पानी डालेंगे। पानी डालने के फ़ौरन बाद आपने इससे ढक्कन से बंद कर देना है और थोड़ी सी हल्की आंच ज़्यादा कर देनी है। ये देखिए हमारा पानी बॉयल हो चुका है और हमने इसके अंदर चावल भी डाल दिए हैं ताकि ये जल्दी जल्दी से तैयार हो जाए क्योंकि इधर बारिश भी आने वाली थी, मौसम बहुत ख़राब हो गया था। आपने इसके अंदर हल्का सा चम्मच घुमाते रहना है ताकि इसका नीचे से ये जल ना जाए। इसके बाद दोबारा आपने ढक्कन बंद करना है थोड़ी देर के लिए। ये देखिए मैंने छोटे छोटे पीसेस काट दिए हैं लेमन के क्योंकि मैं इसके अंदर डालूंगी, उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी हो जाती है और चावल बिल्कुल खिले खिले बनते हैं। ये देखिए हमारे चावल तकरीबन तैयार होने वाले हैं, बॉयल भी आ गया है अच्छे से। अब हम इसके अंदर थोड़ी सी ज़्यादा मिकदार में मसाला डालेंगे। ये देखिए हमारा चिकन पुलाव कितना मज़ेदार और लजीज लग रहा है। अगर आपको मेरा चिकन पुलाव पसंद आया हो तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताएगा कैसा बना है। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़।